गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज है फ्राइडे और डेट है 6 जुलाई। तो अभी आजकल मैंने आपको बताया था कि मेरी वेकेशंस चल रही हैं, तो मैं थोड़ा सा लेट उठती हूँ। तो अभी बस मैं किचन में आई लेट उठ के, एज़ यूजुअल खाना बन रहा था और मैं अपनी जो है अम्मी के हाथ की बनी हुई सेवियाँ और चाय एंजॉय कर रही हूँ। तो ये वाली थोड़ी सी मोटी सेवियाँ हैं, पता नहीं मैंने कभी नहीं ली, लेकिन अम्मी ये लेती हैं और काफ़ी अच्छी लगती हैं। तो मैं भी इंशाल्लाह जब घर जाऊंगी अपने तो ये एक पैकेट लेके आऊँगी, क्योंकि इसका टेस्ट थोड़ा सा डिफरेंट होता है। वो जो हम पतली सेवियाँ लेते हैं उससे थोड़ा सा टेस्ट इसका डिफरेंट होता है और काफ़ी मज़े का होता है। तो आप लोग भी इंजॉय करें इसको। अगर कभी आप लोगों ने नहीं इसको टेस्ट किया तो आप लोग भी कभी टेस्ट करें इसको, काफ़ी अच्छी होती हैं। तो बस उसके बाद जुमे का दिन है, मैंने नमाज़ पढ़ी, अपनी जुमे की नमाज़ पढ़ी और उसके बाद मैं किचन में आ गई। और जुमे का दिन था और आजकल गर्मियों का सीज़न भी है, तो दोपहर के खाने में सैलेड बहुत अच्छा लगता है। तो बस अम्मी जो है वो अपना जो डेली की रूटीन होती है, रोटी सालन वगैरह बना रही हैं और मैं उनके साथ जो है बस नमाज़ पढ़ने के बाद किचन में आई और सैलेड बना रही हूँ मैं उनके साथ। मुझे अपने घर में ज़्यादातर जो कटिंग है वो कटिंग बोर्ड पे करने की आदत है। तो अम्मी के घर मैंने आपको बताया था अपने पिछले व्लॉग में भी कि यहाँ पे शिफ्टिंग चल रही है, तो उसकी वजह से सारी चीज़ें ऑलमोस्ट पैक हुई हुई हैं और घर सारा ऊपर नीचे हुआ हुआ है, कोई भी चीज़ अपनी जगह पे नहीं है। तो यहाँ पे अम्मी ने भी काफ़ी सारा सामान उनका पैक हो गया है, बस मूव करना है हमने कुछ दिनों में। तो मैं यहाँ पे भी कटिंग कर रही हूँ, बट मुझे यहाँ पे जो है हाथ में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। और ज़ाहिर है जब आप अपने घर में होते हो तो आपको अपनी नाइफ्स का, अपनी हर चीज़ का आइडिया होता है, तो इजी रहता है। बट जब जगह चेंज होती है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है आपके लिए। तो इस वजह से मैं थोड़ी सी डिफ़िकल्टी फ़ील कर रही हूँ यहाँ पे हाथ से कटिंग करने में, मींस कि कटिंग बोर्ड के बग़ैर कटिंग करने में। क्योंकि कटिंग बोर्ड जब मेरे पास होता है मैं फ़ौरन से उस पर जो है चीज़ें कट कर लेती हूँ और कुकिंग कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने प्याज को, मेरी आदत है मैं हमेशा जब भी सैलेड वगैरह बनाती हूँ, मैं जब भी प्याज काटती हूँ तो उसको मैं थोड़ी देर के लिए पानी में डिप करके रख देती हूँ, भिगो देती हूँ, तो उससे उसकी कड़वाहट जो है वो इजीली चली जाती है। बट यहाँ पे मैं चूँकि उस वक्त नमाज़ पढ़ के आई थी और जल्दी में थी, तो मैं उसको भिगो नहीं सकी। इस वजह से मैं जो है बस उसको ज़्यादा वॉश कर रही थी कि थोड़ी सी उसकी कड़वाहट चली जाए। और यहाँ पे मैं थोड़े प्याज टमाटर बड़े साइज़ में काट रही हूँ, क्योंकि हर एक को अच्छा नहीं लगता काफ़ी छोटे साइज़ में प्याज टमाटर या सैलेड, तो हर एक की अपनी अपनी चॉइस होती है। तो मैं इसलिए थोड़े से इनको बड़े बड़े साइज़ में कटिंग कर रही हूँ। तो उसके बाद यस, चिलीज़ मुझे अच्छी बहुत लगती हैं, बट प्रॉब्लम ये है कि मुझे थोड़ा सा स्टमक का इशू है, तो इस वजह से मैं थोड़ी सी मिर्चें चिलीज़ वगैरह अवॉइड करती हूँ, थोड़ा कम लेती हूँ। तो अच्छा, एक और चीज़ भी है कि आप लोग अगर आप लोगों को प्याज में कड़वाहट ज़्यादा फ़ील हो या अगर आपको कड़वे अच्छे नहीं लगते हैं, तो आप लोग उस पर अगर लेमन स्क्वीज़ कर दें तो वो आपकी कड़वाहट काफ़ी हद तक जो है वो चली जाती है। ये आप लोग ट्राई करके देखें, क्योंकि मैं इस तरह से करती हूँ। मुझे जब भी कड़वाहट सी फील होती है तो मैं लेमन डाल लेती हूँ, स्पेशली इन सैलड्स वगैरह में, तो फ़ौरन से उसकी जो कड़वाहट है वो चली जाती है।
बस सैलेड वगैरह बनाने के बाद किचन तो नहीं, बस ये जगह मैं सारी साफ़ कर रही हूँ यहाँ पे। और नाइफ्स वगैरह वॉश करके मैंने रख दी थी, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा चीज़ें बिखरी हुई हैं। और यहाँ पे अम्मी रोटी बना रही हैं, वो भी जल्दी जल्दी में हम बना रहे थे क्योंकि थोड़ा सा खाना लेट हो गया था हमारा, तो इस वजह से जो है बस अम्मी और मैं जल्दी जल्दी से उसको फिनिश कर रहे थे। और अम्मी ने आज खाने में बनाया है कीमा आलू। यस, अम्मी लेती भी मटन का कीमा है, उनको अच्छा लगता है मटन का कीमा, बीफ का वो बहुत कम लेती हैं, तो मटन का कीमा आलू अम्मी ने बनाया। तो बस मैं खाना लगा रही हूँ, या बस सारे वेट कर रहे थे खाने का, तो मैं यहाँ पे खाना लगा रही हूँ। और गर्मियों में बहुत अच्छा लगता है खाने के साथ सैलेड, अचार वगैरह, मतलब फुल एक कंप्लीट सा मील लगता है आपको। तो रायता, यस रायता भी, रायता, सैलेड, अचार बहुत अच्छा लगता है। इवन कि चटनी भी, यस चटनी भी बहुत अच्छी लगती है। तो बस यहाँ पे मैंने खाना लगाया और मैं सबको कह रही थी कि आप लोग आएँ और खाना स्टार्ट करें हम लोग। और आज फ्राइडे है, वीकेंड है, तो मेरे हस्बैंड भी आ रहे हैं इस्लामाबाद, क्योंकि वीकेंड है तो उनका 2 दिन ऑफ होता है। तो आज वो भी इंशाल्लाह रात में या सुबह में पहुंच जाएंगे। तो बस फिर थोड़ा सा शिफ्टिंग का काम जो है वो थोड़ा सा तेज़ हो जाएगा, चीज़ें जितनी भी हैं। और शाम को मेरी कज़न आई हुई थी, गेस्ट आए हुए थे बल्कि हमसे मिलने के लिए, और मैं यहाँ पे बहुत ही इमरजेंसी में बना रही थी, चाय के लवाज़मात तैयार कर रही थी। और यहाँ पे किचन में लाइट का उसी वक्त ही कोई इशू हो गया था, जिसकी वजह से बहुत ही प्रॉब्लम हो रही थी। इवन कि मैंने टार्च ऑन की हुई थी और उसमें अम्मी और मैं जो है वो काम कर रहे थे, और मुझे सही नज़र ही नहीं आ रहा था कि कैमरे में सही वीडियो कैप्चर हो रही है, बन रही है, नहीं बन रही है। तो बस उस टाइम कोई जगह ही मुझे नहीं मिल रही थी, ना मुझे नज़र आ रहा था, तो मैंने उस टाइम कैमरे को प्लेस कर दिया। तो उसके बाद बस मैंने देखा नहीं उसको, क्योंकि मैं बहुत जल्दी में थी। जब बाद में मैंने देखा तो उसमें सीधा आई नहीं थी सही तरीके से, लेकिन मैंने उसको ऐड कर दिया। तो बस यहाँ पे मैं दही बल्लों के लिए दही फेंट के और वो डाल रही थी, और अम्मी जो हैं वो बाकी चीज़ें तैयार कर रही थी। तो अम्मी ने ऑलमोस्ट अम्मी ने ही सारी चीज़ें रेडी कर ली थी, मैं उनको सारा मिक्स करके और फाइनल टचेस दे रही थी यहाँ पे। तो सैलेड वगैरह, दही, आलू काट के वो सारी चीज़ें जो है मैं वो कर रही थी। अम्मी ने मुझे फुल्कियाँ जो हैं वो बना दी, और बड़े जो हैं जो बनाते हैं बेसन के वो बना के दे दिए थे। बाकी चीज़ें जो उसकी मिक्सिंग वगैरह की थी वो सारी मैं कर रही थी यहाँ पे। यस, और दही भले हमारे तैयार हो गए। मैं चाट मसाला डाल रही थी। ये चाट मसाला मैं इस तरह से करती हूँ कि मैं जब भी कहीं जाती हूँ, जो बाहर के लेती हूँ दही भल्ले वगैरह, तो मैं थोड़ा सा उनसे चाट मसाला ज़्यादा ले लेती हूँ। उसके बाद मैंने अपने घर में भी एक बॉटल रखी होती है, और अम्मी को भी मैंने यही कहा हुआ है कि उस बॉटल में फिर मैं उसको रीफ़िल करती जाती हूँ। तो वो जब भी आप घर में दही फुल्की, दही बड़ा बनाते हो, तो आपको सेम टेस्ट जो है वो बिल्कुल उसी तरह आता है जिस तरह हम बाज़ार में खाते हैं। तो वो थोड़ा सा हाइजीनिक वाइज भी अच्छा हो जाता है, और सेकेंडली ये हो जाता है कि आपको टेस्ट भी बाज़ार का मिल जाता है। तो बस चाय बना रही थी मैं अपने लिए और अपनी कज़न के लिए, तो जो कि मेरी बहुत ही बेस्ट फ्रेंड भी है। तो दही भल्ले तो मैंने बना लिए थे, तो यहाँ पे मैं चाय डाल रही थी, और एज़ यूजुअल लाइट के बगैर कुछ नज़र नहीं आ रहा था, कुछ समझ नहीं आ रही थी। तो यहाँ पे जो है मैं अपने और उसके लिए चाय बना रही हूँ। और हम
लोगों ने दही बल्ले इंजॉय किए, काफ़ी टेस्टी बने हैं, काफ़ी टेस्टी बने हैं। तो हम लोग इंजॉय कर रहे थे, गपशप लगा रहे थे, बहुत मज़ा आया। इतने दिनों के बाद मिल के गपशप लगा के बहुत सारी बातें शेयर की हमने। और अभी एक्चुअली हम यहाँ पे गपशप लगा रहे थे आई थिंक 9-9:30 पे। तो उसके बाद और गेस्ट आ गए तो मैं बहुत बिज़ी हो गई, तो मैंने इसको फिनिश नहीं किया। और आज है 7th ऑफ जुलाई और मैं यहाँ पे जो है अपनी सुबह की चाय बना रही हूँ, क्योंकि रात मेरे हस्बैंड काफ़ी लेट पहुँचे। तो उसके बाद मुझे सोते सोते ही काफ़ी लेट हो गई थी, मैं उनका वेट कर रही थी। तो मुझे आई थिंक 4-5 बज गए होंगे सुबह के। तो बस अभी मैं उठ के और चाय के साथ एक स्लाइस ले रही हूँ, क्योंकि मैं वेट कर रही हूँ कि जब मेरे हस्बैंड उठेंगे तो आराम से हम दोनों नाश्ता करेंगे, क्योंकि काफ़ी दिन बाद वो आए हैं, तो आराम से जो है मैं उनके साथ ही करूँगी नाश्ता। तो यहाँ पे बस मैं अपने लिए चाय और एक स्लाइस बना रही थी, ताकि जब तक वो उठते रही हैं, मुझे भूख लग रही थी, तो थोड़ा सा जो है चाय के साथ मैं कुछ ले लूँ। तो आई होप कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो काइंडली मेरे साथ इन टच रहिएगा, और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगी हों तो सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।